टीचर्स भी बोलते हैं, पेरेंट्स भी बोलते हैं कि बड़े अधिकारी बन जाएंगे या जिस भी फील्ड में जाएंगे ये ऊंचाई छुएंगे। कुछ मीडियम होते हैं, ज़्यादा अच्छे ना ज़्यादा बुरे, कुछ ऐसे होते हैं बिल्कुल बहुत लेजी, तो उनका नाम तक लिखना लिखने पर क्या होता है जनरली कुछ टाइम के बाद एजुकेशन पूरी हो जाती है तो देखते हैं कि जहाँ तक ब्रिलियंट थे उनके कुछ तो कामयाब हो जाते हैं, कुछ रह जाते हैं।